Welcome, students. As we are dealing with sexual reproduction in flowering plant, we have seen various events like for a structure of flower, formation of gametes, microsporogenesis and megasporogenesis. Now, since the pollen grain has been formed, what next? Next is transfer of pollen grain from anther to stigma. We'll see how it is achieved. That is called as pollination. Pollination is a very, very important process, and you should also correlate with one important observation that I have made, even you would have made that. In very developed areas, the productivity of plants, flowers, that decreased a lot because the pollinators have been killed. The most important pollinators are the insects, bees in particular. So that is a repercussion of excessive development without discrimination. Let me refer to one of the very important observations that the CEO of Amazon, Jeff Bezos, in his office area, he has planted 40,000 different types of plants, imitating the biodiversity in the Amazon. So very important that we maintain this ecological balance and biodiversity. Now let's get on to the details of the topic that we are going to start, pollination. So technically, when we call pollination, it is a transfer of pollen grain. From anther to stigma. Yes. So we have already seen the processes involved in sexual reproduction. Humne gametogenesis ko bahut details se padha. You can refer back to the playlist and watch the videos. Then comes the next important stage, pollination. Pollen grain ko pahunchaya kaise jaye? Kahan pahunchana hai? Stigma tak, taki fertilization ho sake. As you can see here out, there are two cartons here out. In one, a pollinator is needed. It transferred the pollen grain from one flower of a given species to another flower of a given species. And in another, you find a bisexual flower where the pollen drops onto the stigma, resulting in pollination. So, pollination, agar aapse pucha jaye, saral shabdon mein kahenge, mechanism of transfer of pollen grains. From where it is transferred? From anther to stigma. अब देर आर टाइप्स ऑफ पॉलिनेशन दैट वी कैन अंडरस्टैंड. देखिए यहां पे देर आर थ्री पॉसिबिलिटीज. नंबर वन, पॉलन, इफ इट्स अ बाइसेक्सुअल फ्लावर, पॉलन फ्रॉम द सेम फ्लावर लैंड्स ऑन द स्टिग्मा, फ्रॉम एंथर टू स्टिग्मा, दैट इज योर फर्स्ट पॉसिबिलिटी. इसे हम बोलेंगे ऑटोगैमी. सेकेंड पॉसिबिलिटी, एक ही प्लांट में दो फ्लावर हैं, सो pollen from one flower lands onto the stigma of another flower within the same plant. आपकी second possibility है. और आसपास में या थोड़े दूर में भी दो पौधे हैं of same species. So pollen from one plant lands onto the stigma of another plant, another flower of same species, but the plants are different. So ये तीसरी possibility है. अकॉर्डिंगली हम इन्हें नाम देंगे. पहला जो है दैट इज ऑटोगैमी, दूसरा है गेटोनोगैमी और तीसरा है जीनोगैमी. जीनो मीन्स स्ट्रेंजर. तो इन तीनों को समझने की कोशिश करते हैं कि करके ऑटोगैमी, गेटोनोगैमी और जीनोगैमी. हुआ क्या यहाँ पे? ऑटोगैमी में द जेनेटिक सोर्स ऑफ बोथ द गैमेट्स आर सेम, सो दैट मीन्स वेरिएशन विल बी वेरी वेरी लेस. दो वेरिएशन विल बी देयर, क्योंकि जो फॉर्मेशन ऑफ गैमेट्स है दैट इज एज अ रिजल्ट ऑफ मियोसिस. गेटोनोगैमी दिखने में तो लग रहा है कि देयर आर टू सोर्सेस, बट सोर्स इज सेम, सेम प्लांट, सो ट्रांसफर हो रहा है, यानी ये क्रॉस पॉलिनेशन की तरह दिखाई दे रहा है, लेकिन फंक्शनली जेनेटिकली ये ऑटोगैमी का ही एग्जाम्पल है, बट यू जस्ट टेंड टू हैव अ डिफरेंट टर्म. और जीनोगैमी द मोस्ट एडवांटेजियस ऑफ द थ्री. हियर व्हाट डू यू डू? There is a transfer of pollen grain from
anther of one plant of a given species, two, stigma of a different flower of the plant of same species. So two plant hai, so variability yahan zyada hoga. And obviously for the xenogamy, you need pollinators. Pollinators are needed. You see, many routes to the same goal, right? So what do you say? Self-pollination is better or cross-pollination is better? Obviously, from the point of view of evolution or genetic advantage, more variability is exhibited by cross-pollination. And for that, you need what? You need agents of pollination, right? See, dekhiye yahan pe kis prakar se wind can be a pollinating agent, right? Insect can be a pollinating agent. So we'll also see them one by one. Autogamy ki baat kar lete hain. Jaisa ki maine pehle bataya ki pollen grains are transferred from anther to stigma of the same flower, ek hi flower mein. Ab kaha ye possible hai? It is not that common. Kyunki bar bar agar pollen aur stigma same plant hoga ya egg same plant hoga to genetic variability will be less aur dheere dheere karke ek depression sa jayega jisko hum log inbreeding depression kehte hain aur jisse productivity kam sakti hai. So ise avoid karna hai. Ab dekhiye basically kuch plants as oxalis, viola, comelina, usme do prakar ke flower hote hain. Ek flower jo open hote hain jisko hum log kehte hain chiasmogamous flower, और कुछ फ्लावर बिल्कुल ओपन नहीं होते हैं जिसे क्लिस्टोगैमस फ्लावर कहते हैं. अब चूंकि ये बाइसेक्शुअल फ्लावर है और यहाँ पे फ्लावर क्लोज्ड है अंडर द सॉइल है, तो देयर इज नो सोर्स फॉर एक्सटर्नल पॉलिनेटर. तो यहाँ क्या होगा? यहाँ सिर्फ और सिर्फ ऑटोगैमी ही एक तरीका है. तो आपसे कई बार पूछा जाता है कि सम प्लांट लाइक ऑक्सैलिस, कोमेलिना, वायोला, दे प्रोड्यूस अस्योर्ड सीड सेट इवन इन एब्सेंस ऑफ पॉलिनेटर बिकॉज it is invariably autogamous. ध्यान रखिएगा, invariably autogamous, right? क्योंकि जिनमें जिन फ्लावर में chiasmogamous फ्लावर में एक्सपोज anther और स्टिग्मा है, वहां तो चलिए pollinating agent can come and play their role. Transfer of pollen grain can take place. But what in case of clistogamous flower? So they are invariably autogamous. क्योंकि वहां cross pollen landing के सारे उपाय बंद है, right? Gametogamy. Transfer of pollen grain from anther to the stigma of another flower, but the plant is same. ये ध्यान रखिए. So क्या बातें यहाँ समझने की है? Functionally cross pollination लग रहा है जिसमें कि pollinating agent involved हैं, लेकिन genetically it is similar to autogamy. Autogamy का मतलब है just self pollination, जहाँ पे pollen from the anther of a flower is released to the stigma of the same flower. So there is not much difference. That's what we see, gametogamy. तीनों को differentiate कर लेते हैं. देखिए autogamy कहाँ होगा? China rose में हो सकता है, variation बहुत ज़्यादा नहीं होगा, gametes genetically similar होंगे. Gametogamy कहाँ होगा? अब gametogamy के लिए आपको देखिए ऐसे plant चाहिए. ये हो सकता है China rose में भी हो सकता है. It can take place, but basically cucurbits में देखने को मिलता है क्योंकि cucurbits कैसे हैं flower? Unisexual. Yeah, they are unisexual. Unisexual है, लेकिन डायोसी का मतलब है वहां पे एक खास कंडीशन देखा जाता है कि मेल फ्लावर और फीमेल फ्लावर दोनों एक ही प्लांट में आपको दिखाई देगा. दिस इज द फीमेल फ्लावर एंड दिस इज द मेल फ्लावर. सो द पॉसिबिलिटी ऑफ ट्रांसफर ऑफ पॉलन ग्रेन विद इन द सेम प्लांट बट बिटवीन द डिफरेंट फ्लावर दैट टेक्स प्लेस. सो क्यूकरबिटल एग्जाम्पल, जिनोगेमी कहाँ दिखाई देगा? ये दिखाई दे सकता है जिनोगेमी चाइना रोज में भी दिखाई दे सकता है, क्यूकरबिट में भी दिखाई दे सकता है, लेकिन कुछ ऐसे पौधे हैं जैसे पपाया, वहां आपको सिर्फ और सिर्फ जिनोगेमी ही दिखाई देगा. व्हाई? बिकॉज प्लांट्स आर हैविंग यूनिसेक्सुअल फ्लावर, और या तो प्लांट विल हैव मेल फ्लावर, राइट, या फीमेल फ्लावर, या तो स्टेमिनेट होगा या पिस्टिलेट होगा. सो दैट इज द एग्जाम्पल दैट यू शुड रिमेम्बर. And these three points are very, very handy. These sort of questions are generally being asked, so you should be very clear with this. Now, pollination करने वाले agents कौन-कौन हैं? अब देखिए, pollination ecosystem services में आती है, जिसके लिए हमें कोई कीमत नहीं देनी पड़ती है. लेकिन अगर ये pollinator ना हो, तो शायद हमारी आबादी का पेट ना भरे, pollination नहीं होगा. आप जो fruits खाते हैं, आप there are so many research that has taken place on this. Flowers, fruits. इनके प्रोडक्टिविटी के लिए पॉलिनेटिंग एजेंट की जरूरत होती है, और दो प्रकार से हो सकता है एजेंट.
biotic or and abiotic. Abiotic is non-living, biotic is living, right? So pollination, aapne padha, it can be self-pollination, cross-pollination. Of cross-pollination, you'll have biotic agents and abiotic agents. Abiotic agent mein wind is very, very common. Water is also common. Pollination by wind ko kehte hain anemophily. Pollination by water is called as hydrophily. Biotic agents mein aap dekhiye, the living organism. Bahut saare examples diye gaye hain. Jaise beetle se kai baar pollination hota hai. Cantharophily. Moths can also result in pollination. Phalaenophily. Bees. Melitophily. Butterflies. Psychophily. Snails. Malacophily, birds, ornithophily, the bats, chiropterophily, and ants, myrmecophily. There are more examples. Fascinating world of pollination. Aap dekhiye yahan pe, wind hai, water, birds, reptiles, mammals, insects. These are the common pollinators. Isliye kehte hain ki indiscriminate hunting of, killing of organisms, indiscriminate use of insecticide and pesticide, that may not be very, very healthy. That may not be very, very healthy. That can eliminate these pollinators. And as a result, who will suffer? The humans will suffer. The productivity of plants will go down. Aap dekhenge, there are some very important modifications happen pollinating agents. Flower ko dekhenge, wo bahut achha modification show karte hain. अब देखिए जहां पे पॉलिनेशन एयर से होता है दैट इज कॉल्ड एज एनिमोफिली राइट सो क्रॉस पॉलिनेशन में एनिमोफिली का बहुत इंपॉर्टेंट रोल है अब फ्लावर्स कैसे होंगे एनिमोफिली होने के लिए फ्लावर्स को कलर होना जरूरी है नो नॉट एट ऑल द फ्लावर्स मे बी स्मॉल लाइटली कलर्ड कलर की कोई जरूरत नहीं है बिकॉज वी डोंट नीड टू अट्रैक्ट पॉलिनेटिंग एजेंट्स दे डू नॉट प्रोड्यूस सेंट और नेक्टर कोई पॉलन रिवार्ड नहीं चाहिए राइट So what is stamens? इसके लंबे होंगे और hang out from the flower ताकि wind में बहुत amount में ये pollen grain release कर सके आप देखते हैं ये देखिए dandelion में देख लीजिए आप किस प्रकार से pollen grain release होते हैं गर्मी में बहुत commonly आप देख पाएंगे right anthers loosely packed होंगे loosely packed होंगे और pollens are dry and light in color stigma को देखिएगा तो वो feathery और हैंगिंग होगा जैसे मेज में आप देखिए है ना ऊपर में देखिए टैसल देखेंगे ये मेल पार्ट है यहां से पॉलन ग्रेन रिलीज होगा और फीमेल पार्ट में आप देखिए यहां पे कॉम द सिल्क स्टिग्मा दैट वेव्स इन द एयर टू ट्रैप द पॉलन ग्रेन राइट सो विंड पॉलिनेटेड प्लांट को क्या देखेंगे इनफ्लोरेसेंस उनका बहुत कॉम्पैक्ट होगा और स्टैमेंस एक्सपोज्ड होंगे क्यों एक्सपोज्ड होंगे दे हैव टू रिलीज लार्ज नंबर ऑफ पॉलन ग्रेन इन द एयर पॉलिनेशन के लिए बहुत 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 जरूरी है तो ये कुछ एडेप्टेशन है आप देखें घास के पौधे घास को देखें उसके फ्लावर को देखें सो वहां आपको दिखाई देगा दिस एडेप्टेशन यू कैन डिस्कवर एंड शेयर सम मोर वाटर पॉलिनेशन वाले केस में देखिए द पॉलिनेशन बाय वाटर इज कॉल्ड एज हाइड्रोफिली कई बार आप देखेंगे कुछ खास पीसेज जैसे वेलिसनेरिया में देख लीजिए जो मेल फ्लावर्स हैं दे टेंड टू प्रोड्यूस लॉट ऑफ You know, pollen grains. और वो pollen grain कैसा होगा रिप्लेसिपेड हो सकता है इट फ्लोट करेगा ऊपर में और जहां पे फीमेल फ्लावर ऑलरेडी सरफेस आउट कर चुके हैं और ये वाटर करंट के साथ जाके इनको पॉलिनेट करेगा सो फ्लावर का कलरफुल होना बिल्कुल जरूरी नहीं है राइट दे ऑल्सो प्रोड्यूस लार्ज नंबर ऑफ pollen grain, लाइट वेट और ये लाइट वेट होंगे लाइट वेट होने से क्या फायदा होगा दे कैन फ्लोट इजिली दे कैन फ्लोट इजिली So pollination by water is quite rare in flowering plant, but around 30-35 genera are there, जो monocot के genera हैं जहाँ पे ये pollination आपको देखा जाता है. So entomophilus की बात कर लें, आप देखिए showy flowers होंगे, large flowers, petals बड़े-बड़े होंगे. They are capable of attracting insects. Insects are attracted by colors. They are brightly colored. They emit scent, produce nectar, ताकि उनको pollen reward दिया जा सके. और स्टिकी पॉलन ग्रेन्स होंगे जैसे ही कोई पॉलिनेटर उनको विजिट करेगा उनमें से नेक्टर लेने की कोशिश करेगा पॉलन वहां चिपक जाएगा एंड दैट इज ट्रांसफर टू द नेक्स्ट प्लांट नेक्स्ट फ्लावर सो दैट इज एंटोमोफिलस ये बहुत बहुत कॉमन है आप देखेंगे एंटोमोफिलस फ्लावर को देखिए लेकिन आखिर यहाँ पे भी कुछ विशेष एडेप्टेशन देखने को मिलेगा ये देखिए एमोर्फोफिलस द टॉलेस्ट फ्लावर
यहाँ पे भी बहुत शानदार एक एसोसिएशन देखने को मिल रहा है. क्या है वो एसोसिएशन? देयर इज अ म्यूचुअलिस्टिक रिलेशनशिप बिटवीन द इंसेक्ट. यहाँ पे वास्प के द्वारा पॉलिनेशन होता है. क्या करेगा वो? बेसिकली अपने अंडे ले करेगा, है ना, कहाँ पे? इन लॉक्यू, इसके लॉक्यूज में, और बदले में पॉलिनेशन करेगा. सो यानी पॉलिनेशन भी हो गया और उसको अंडे रखने के लिए सेफ प्लेस भी मिल गया. ठीक है, यहाँ पे क्या मिला सनफ्लावर में? यहाँ देखिए, यहाँ पे फ्लोरल रिवार्ड कैसे मिला उसको? पोलन नेक्टर मिला. बट इन दिस केस सेफ प्लेस फॉर लेइंग एग. अब देखिए म्यूचुअलिज्म देखने को मिलता है. प्लांट यूका और मॉथ में बहुत ही शानदार ये आपको एसोसिएशन देखने को मिलता है कि दोनों, मॉथ एंड द प्लांट, अपने लाइफ साइकिल कंप्लीट नहीं कर सकते. मॉथ क्या करेगा? इनके ओवरी के लोक्यूल में डिपॉजिट करेगा एग और बदले में इसको पॉलिनेट करेगा. ठीक है, और जब लार्वा ग्रो कर जाएगा तो ये बाहर आ जाएगा और फ्लावर डेवलप हो. सो दीज आर सर्टेन एसोसिएशन. नेचर हैज शेप्ड एवरीथिंग अकॉर्डिंग टू द नीड. एक बहुत इंटरेस्टिंग आप फ्लावर देखेंगे साल्विया का. ये आपके प्रैक्टिकल का भी पोर्शन है और आप वहां पे इसको देख सकते हैं, स्टडी कर सकते हैं. देखिए यहाँ पे जो बेसिकली साल्विया है, यहाँ पे फ्लावर जो होगा वो प्रोटोएंड्रस होगा. प्रोटोएंड्रस का क्या मतलब हो? प्रोटोएंड्रस का मतलब होगा कि द एंथर गेट मैच्योर्ड फर्स्ट. एंथर पहले मैच्योर होगा, मेल गैमेट पहले बनेंगे. तो ये आपको यहाँ समझना है. ये प्रोटोएंड्रस है, उसमें दो एंथर है. एक एंथर का लोब ऊपर है जो कि फर्टाइल है, यहाँ देख लीजिए, और दूसरा जो है वो यहाँ है, वो स्टेराइल है, राइट. साथ में जो कोरोला है ये बाइलिप्ट है, लिप नंबर वन, लिप नंबर टू, यानी एक लैंडिंग प्लेटफॉर्म की तरह है. इट्स एन इनविटेशन फॉर द इंसेक्ट. जैसे ही कोई भी पॉलिनेटर अंदर आया और इस पॉलन तक पहुंचा, राइट, व्हाट विल हैपन? इस एंथर तक पहुंचा, एक लीवर मैकेनिज्म है, इसको प्रेस करेगा और ऊपर से जो फंक्शनल एंथर है वो डस्ट कर देगा, पॉलन चिपक जाएगा. पॉलन कहाँ पे? इंसेक्ट के बैक में, राइट. और यही इंसेक्ट जब दूसरे फ्लावर को विजिट करेगा जहां पे स्टिग्मा है, मैच्योर्ड है, ठीक है, तो यहाँ पे जाने के साथ में ये पॉलन कहाँ डस्ट हो जाएगा? स्टिग्मा पे. तो एक तरीके से ये एक लिवर मैकेनिज्म है, बहुत ही शानदार मैकेनिज्म है. सो दिस इज वर्थ टेकिंग इट डाउन. सो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट यू अंडरस्टैंड हाउ दिस evolution has taken place. Your liver mechanism is very very unique. And कौन से फ्लावर में देखने को मिल रहा है हमें? साल्विया में. एक और important pollination का तरीका है जो आप यहाँ देखेंगे, जिसको हम कहते हैं sexual deceit, धोखा धोखा, है ना. ये Mediterranean ophirus है. देखिए इसकी सारी पंखुड़ियों में एक पंखुड़ी जो है ये बिल्कुल एक female bee की तरह दिखाई दे रही है. देखिए यहाँ पे insect में आप देख पाएंगे फीमेल बी की तरह. तो मेल बी विल हैव दिस एप्रिहेंशन कि ये फीमेल बी है और वो कोपुलेट करने के लिए आएगी, और कोपुलेट करने के लिए आने के बाद में क्या होगा? इट रिजल्ट्स इन पॉलिनेशन. ये पॉलिनेशन, सो इसे लगा कि फीमेल बी है बट इवोल्यूशनरी. सो ये को इवोल्यूशन का बहुत अच्छा एग्जाम्पल है. मेल बी मिस्टेक्स द ओफायरस पेटल फॉर फीमेल बी एंड ट्राइज टू कोपुलेट. फ्यू पॉलन ग्रेन अडेस विद द बॉडी ऑफ द मेल बी फॉल्स ओवर द स्टिग्मा एंड देयर बाय leading to pollination. तो ये बहुत ही अच्छा example है जो आप समझ सकते हैं. वापस से एक छोटा सा recap आपके लिए कि जैसे Vallisneria है, Hydrilla है, वहाँ hydrophily देखने को मिलता है. Jostera, marine grasses, water pollination है. Water hyacinth lily जो कि पानी में पाए जाने वाले plant है लेकिन वहाँ पे insect pollination देखने को मिलता है. Vallisneria water pollinated है. अब आप यहाँ सोच रहे होंगे कि भाई वाटर पॉलिनेटर वाले की बात हम कर रहे हैं तो पॉलन ग्रेन जब पानी में जाएगा तो वेट क्यों नहीं होगा? क्योंकि उनके आसपास में देयर इज अ म्यूसिलेजिनियस कवरिंग. ये आपको ध्यान रखना है. सो दे आर प्रोटेक्टेड फ्रॉम गेटिंग वेट बाय म्यूसिलेजिनियस कवरिंग. और डिपेंड करेंगे, रिबन लाइक होंगे, लॉन्ग होंगे ताकि वो पैसिवली वाटर करंट के द्वारा ट्रांसपोर्ट किए जा सके. एज फार एज बायोटिक एजेंट्स आर कंसर्न्ड, द pollination by insect called as entomophily, bees, butterflies, flies, beetle, wasps, ant, moth, ये सारे example हैं. Snail, malacophily, slugs are there, birds, ornithophily, sunbird and hummingbird are very common. Pollination by bird, caryptophily, snakes, ophiophily, animals, zoophily, primates, जो हैं वो भी pollination में मदद करते हैं.
So in fact, human being also results in pollination and through filling. अब हमने बात की थी पहले कि अगर लगातार लगातार अगर ऑटोगैमी होता रहा, then what can happen? There can be a problem. जब close related individual कई generation तक breed करेंगे, तो that results in a inbreeding depression. वहाँ आपको दिखाई देगा एक inbreeding depression, right? So उसको हटाने के लिए क्या करना पड़ता है? Outbreeding करना पड़ता है. दूसरी सब species, same genus की species से या different plant से breeding करा दें. So inbreeding के कुछ advantages भी होते हैं, क्योंकि इससे homozygosity यानी pure variety अगर है तो उसमें फायदा है कि एक ही तरह के जीन्स यहाँ आ जाएंगे. और भाई जैसे मान लीजिए टॉल प्लांट है, मेंडल के एक्सपेरिमेंट में आप पढ़ेंगे, आपने पढ़ा होगा क्लास 10th में कि टॉल प्लांट, तो वहां पे इनब्रीडिंग करते हुए ही वो टॉल प्लांट बनाना पॉसिबल था, क्योंकि टॉल प्लांट वाज होमोजाइगस फॉर टॉलनेस, यानी दोनों जीन उसकी कैपिटल टी तभी आई. लेकिन डिसएडवांटेज क्या है इसमें, देखिए इनब्रीडिंग डिप्रेशन से प्रोडक्टिविटी साइज ये कम से चला गया, यानी इसको कहते हैं लॉस ऑफ हाइब्रिड विगर. सेकेंड इज आउटब्रीडिंग, इसका एडवांटेज क्या है, डिजायरेबल कैरेक्टरिस्टिक्स आप ले सकते हैं और इनब्रीडिंग डिप्रेशन को यहाँ से हटा सकते हैं. इनब्रीडिंग डिप्रेशन को हटाने का बहुत बढ़िया तरीका है ये, ताकि हेटरोजाइगोसिटी बढ़े. लेकिन डिसएडवांटेज क्या है, कई बार रिप्रोडक्टिव फिटनेस ये डिक्लाइन कर देती है, कम कर देती है. और क्रॉस ब्रीडिंग एक्सपेरिमेंट में जहाँ आपको प्लांट ब्रीडर्स को प्योर प्लांट चाहिए, वहां पर ये उनके लिए नुकसानदायक होता है. बट बोथ हैव गॉट देयर एडवांटेजेस एंड डिसएडवांटेजेस, राइट? क्या प्लांट्स ऐसे कुछ डिवाइसेस डेवलप कर चुके हैं जिनसे कि आउटब्रीडिंग प्रमोट हो, उनको हम कहते हैं कॉन्ट्रवेंसेस ऑफ क्रॉस पॉलिनेशन, है ना? अब क्या क्या ऐसा पॉसिबिलिटी, अगर बाइसेक्शुअल फ्लावर है सो वहां पे ऑटोगैमी के चांसेस ज्यादा हैं. सो इन दैट केस देयर इज अ प्रोडक्शन ऑफ यूनिसेक्शुअल फ्लावर, ठीक है, उनको डायसी कहते हैं. आप चाहे वाटरमेलन को, सॉरी पपाया को देख लीजिए, क्यूकरबिट को देख लीजिए, है ना? दूसरा इंपॉर्टेंट मैकेनिज्म है सेल्फ इनकॉम्पेटिबिलिटी, एक जेनेटिक मैकेनिज्म है जिसमें अगर सेम फ्लावर से पॉलन सेम फ्लावर के स्टाइल पे ग्रो करेगा तो जर्मिनेशन उसका पॉसिबल नहीं होगा. सो दैट सेल्फ इनकॉम्पेटिबिलिटी, हेटरोस्टाइली स्टाइल के लेंथ जो है वो अलग अलग होंगे, ताकि जो चांसेस हैं सेल्फ पॉलिनेशन को उसको कम कर दिया जाए. डाइकोगैमी, स्टिग्मा और एंथर अलग अलग टाइम पे मेच्योर करे, अभी हमने बात किया था. प्रोटोएंड्री एंड प्रोटोगाइनस, है ना? सो वो आपने देखा कि प्रोटो एंट्री में क्या होगा, बेसिकली द मेल पार्ट, प्रोटो एंट्री में मेल पार्ट दैट एंथर दैट गेट्स मैच्योर्ड फर्स्ट. साल्विया में आपने बहुत अच्छा एग्जांपल दिखा था, प्रोटो एंट्रस है वो, और प्रोटोगाइनी जहां पे फीमेल पार्ट गेट्स मैच्योर्ड फास्ट. देयर इज अनदर एग्जांपल, देयर इज अनदर टर्म, हर्कोगैमी, नेचुरल फिजिकल बैरियर अगर प्रोवाइड करें जिससे कि पॉलन सेम फ्लावर पर नहीं गिरेगा. सो दैट इज एग्जाम्पल ऑफ हर्कोगैमी, जहां आप ग्लोरियोसा में ये मैकेनिज्म देख सकते हैं. नेवर्थलेस देर आर सम मैकेनिज्म दैट प्रमोट सेल्फ पॉलिनेशन ऑल्सो, जैसे क्लिस्टोगैमस फ्लावर का होना. आपने कॉमिलिना ऑक्सालिस वायोला में देखा था कि फ्लावर वेर क्लिस्टोगैमस. होमोगैमी, जहां पे एंथर और स्टिग्मा एक साथ मैच्योर कर जाए, जैसे कि कैथरेंथस या विंका में देखा जाता है. और मिराबिलिस में आप देखिएगा एंथर और स्टिग्मा के बीच में क्लोज एसोसिएशन होगा. तो ये सारे इवोल्यूशनरी पॉइंट ऑफ व्यू से डेवलप्ड फीचर्स हैं, बट देर आर सम वेज बाई विच वी प्रमोट सेल्फ पॉलिनेशन एज वेल, राइट? सो दैट इज वॉट वी हैव हैड फॉर यू इन दिस पॉलिनेशन, एंड आई एम वेरी श्योर दैट द टॉपिक मस्ट बी क्लियर. मेक गुड रीडिंग ऑफ योर एनसीईआरटी टेक्स्ट, एंड इन द नेक्स्ट लेक्चर वी विल बी टॉकिंग अबाउट फर्टिलाइजेशन. टिल देन कीप रीडिंग, कीप टेकिंग केयर ऑफ योर सेल्फ, एंड इन केस ऑफ डाउट यू कैन पोस्ट इन कमेंट, यू कैन मेल एज वेल, and your question will be resolved.